हेलो फ्रेंड्स, अभी कुछ दिन पहले एक शॉर्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था और इंट्रोड्यूस करवाया था इस स्टेथोस्कोप से। ये मेडिकल स्टेथोस्कोप है। मैं इसको अपनी कार में यूज़ करता हूँ डायग्नोस करने के लिए, और आप भी कर सकते हैं अपनी कार को डायग्नोस करने के लिए। कुछ आवाज़ें होती हैं इस गाड़ी की जो हम सुन सकते हैं, खुद लाइव सुन सकते हैं कि इंजन के अंदर क्या चल रहा है या फिर किस पार्ट में क्या प्रॉब्लम है, कहाँ पे क्या चल रहा है। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा इसका तरीका, लेकिन इससे पहले हमको इसके साथ एक छोटा सा एक मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा, क्योंकि ये मेडिकल से लिया था मैंने। और ये आपको बता दूं पहले कि ये मैंने लिया है 350 रुपीज़ में मेडिकल से। ये जो हमारा मेडिकल में यूज़ होता है सेम वही स्टेथोस्कोप है, और ऐसा एक मिलता भी है मार्केट में तो क्या ही मिलेगा आपको वो, क्योंकि आमतौर पे इसका इस्तेमाल बाहर ज़्यादा होता है। हमारे यहाँ इतने ज़्यादा लोग इसको यूज़ करते हुए दिखते नहीं हैं। वो होता है मैकेनिकल स्टेथोस्कोप, लेकिन उसकी जगह हम इसको भी यूज़ कर सकते हैं। सेम वैसा ही परफॉर्मेंस होगा, कम पैसे में अच्छा काम हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, दिखाता हूँ मैं इसका मॉडिफिकेशन। अब ये स्टेथोस्कोप, इसमें एक छोटा सा मॉडिफिकेशन हमको करना होगा। वो क्या है कि ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, ये एक पाइप है और ये एसी का पाइप है। जो घर में एसी की फिटिंग होती है वहाँ पे कॉपर पाइप लगता है, एक पतला वाला, वो ये पाइप है। उसका एक 5 इंच का मैंने टुकड़ा काट लिया है। एक साइड से मैंने प्लास से काटा था इसको दबाने के लिए, ताकि ये दब जाए, इसकी टिप्स ऐसी बन जाए, और दूसरी साइड से मैंने इसको ब्लेड से काटा है। ये देख रहे हैं सिंपल। अब करना क्या है कि सिंपल जो आगे इसके ये हिस्सा लगा हुआ है इसको हम निकाल लेंगे। अब इसके बाद ये जो पाइप है, ये पाइप को हम यहाँ लगा देंगे। इस तरह से अगर आप चाहें तो 2 या 3 पाइप बना के रख सकते हैं। मेरे पास 3-4 टुकड़े हैं इसके अलग अलग साइज़ के, एक छोटा भी है, एक इससे बड़ा है, एक इससे बड़ा है। मैं आपको ये मीडियम साइज़ वाला दिखा रहा हूँ, क्यों? इसके लिए कि जहाँ हमको इसको लगाना होगा, जहाँ यूज़ करने में हमको आसानी होगी, तो वो वाला मैं यहाँ पे आगे फिट कर लूँगा। तो अब ये जो मॉडिफिकेशन था कंप्लीट हो गया। छोटा सा मॉडिफिकेशन है, कुछ भी नहीं है, कोई भी कर सकता है और आप लोग आसानी से कर सकते हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ इसकी नॉइस कैसे आप इससे सुन पाएंगे और कैसे समझ पाएंगे कि प्रॉब्लम कहाँ है, और ज़्यादा कौन से ऐसे पार्ट हैं जहाँ पे कि इसका इस्तेमाल बहुत अच्छे से आप कर सकते हैं और कोई भी कर सकता है। तो चलिए, तो अभी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। अब गाड़ी के अंदर कौन सी चीज़ हमको कैसे सुननी है ये ध्यान रखिए। अभी मैं आपको बताता हूँ एक फॉर एग्जांपल। मान लीजिए कि हमारे ये 1, 2, 3 इंजेक्टर्स लगे हैं। इनमें से कोई एक इंजेक्टर अगर काम नहीं कर रहा है तो उसकी कैसे हम नॉइज़ पहचानेंगे। ये इंजेक्टर है, इसके अंदर पिन लगी होती है, कंटिन्यू पिन रन करती है, और पिन की आवाज़ में आपको सुनाता हूँ। कंटिन्यू रन करने की टिक टिक नॉइज़ आपको आएगी। माइक को मैंने यहाँ पे लगा दिया है ताकि आपको नॉइज़ क्लियर सुन सके। ये है उसका पॉइंट। अब सबसे पहले मैं लगाता हूँ इंजेक्टर पे 1 नंबर, ये सॉरी 3 नंबर पे। ये सुना आपने, ये बिल्कुल कंटिन्यूस नॉइज़ आ रही है, यानी कि पिन चल रही है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होती, इंजेक्टर बंद होता, तो ये पिन चलने की आवाज़ नहीं आती। अब आप पहचानेंगे कैसे? क्योंकि ये हम दूसरा इंजेक्टर, अब देखते हैं दूसरे इंजेक्टर पे। दूसरे इंजेक्टर पे भी नॉइज़ बिल्कुल सेम है। और ये तीसरे इंजेक्टर पे भी नॉइज़ हमारी बिल्कुल सेम है। अब यानी कि तीनों इंजेक्टर वर्क कर रहे हैं। अगर इनमें से कोई भी एक इंजेक्टर काम नहीं कर रहा होता तो उसकी नॉइज़ आपको अलग से समझ में आती है कि हाँ, इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। इसी तरह से इससे जो मेन काम होता है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है इधर टाइमिंग साइड में। आप देखेंगे जहाँ वी बेल्ट लगी होती है, वी बेल्ट के साथ 3-4 पुली एक साथ घूम रही हैं। एक क्रैंक वाली पुली घूम रही है, ऊपर देखेंगे यहाँ पे तो ये ऑल्टरनेटर भी घूम रहा है। साथ में इसके क्या होता है, एक टेंशनर लगा होता है। नीचे टेंशनर होगा, वो टेंशनर भी बेल्ट के साथ घूमता है। कभी कभी जब नॉइज़ आती है, एक बेरिंग की नॉइज़ आती है, सी ऐसे नॉइज़ आती है, और जब वो कैसी नॉइज़ बढ़ती रहती है आरपीएम के साथ। अब यहाँ पे कंफ्यूजन आती है कि नॉइज़ कहाँ की हो सकती है। या तो नॉइज़ ऑल्टरनेटर की आ रही है, या फिर टेंशनर की आ रही है, या फिर हमारे वाटर पंप से आ रही है। तो इन तीनों चीज़ों में से डायग्नोस करने के लिए इसके बेरिंग की आवाज़ हम सुन सकते हैं। अभी मैं आपको इसके बेरिंग की आवाज़ सुनाता है ऑल्टरनेटर की। ये जो पॉइंट है मैं लगाऊंगा सीधे ऑल्टरनेटर में।
आपने कि ये बेरिंग की नॉइज़ कैसी आ रही है। अगर कभी भी आपने सादे बेरिंग को ऐसे घुमा के देखा है तो आप समझ जाएंगे कि ये बेरिंग की नॉइज़ कैसी है। अगर इसमें से अगर बेरिंग टूटा होता या फिर थोड़ा अलग चल रहा होता, इसके अंदर प्ले होती तो इसके अंदर खड़खड़ाहट की नॉइज़ आती, लेकिन इसके अंदर स्मूथ नॉइज़ आ रही है। लेकिन ये नॉइज़ भी थोड़ी सी ज़्यादा है नॉर्मल से। नॉर्मल जो नॉइज़ होती है वो इतनी नहीं है, इससे थोड़ी सी बढ़ रही है। इसका मतलब हल्की सी नॉइज़ ऑल्टरनेटर में है। इसी तरह से अगर हम नीचे लेटेंगे तो नीचे लेट के हम दिखा सकते हैं कि हमारी जो नॉइज़ है टेंशनर बेरिंग में तो कहीं नहीं है या फिर हमारे वाटर पंप में तो नहीं है। और इस नॉइज़ के लिए अक्सर होता यह है कि इसको खोल के ही चेक करना पड़ता है, बेल्ट उतार के फिर नॉइज़ को चेक करना पड़ता है कि हाँ जी नॉइज़ किस में है, फिर हमको प्रॉब्लम समझ में आती है। लेकिन यहाँ पे इसका फ़ायदा क्या हुआ कि हमको ऊपर से बिना कुछ खोले हुए पता लग गया कि बेरिंग में नॉइज़ है और कौन से बेरिंग में नॉइज़ है। सिंपल हमको जाके वही बेरिंग चेंज करवाना है। और ये जो स्टेथोस्कोप है मिलता है अलग से ऑटोमोबाइल के लिए, लेकिन मैंने कौन सा यूज़ किया, मैंने मेडिकल वाला यूज़ किया क्योंकि ये आम चलन में है और ये सस्ता है, मार्केट में कहीं भी अवेलेबल है, कैसे भी लेके आप बना सकते हो। छोटा सा मॉडिफिकेशन है, मुश्किल से 10 रुपये का ये पाइप लगा होगा, उससे भी कम का होगा। अब देखिए एक चीज़ और है, आपका हाई प्रेशर पंप यहाँ काम कर रहा है। ये हाई प्रेशर लाइन है और ये रिटर्न लाइन है। रिटर्न लाइन यानी कि प्रेशर रिड्यूस होगा, कम होगा। हाई प्रेशर यानी कि बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर में बह रहा है इसमें ऑयल, यानी कि डीजल बह रहा है हमारा। अब ये डीजल की नॉइज़ देखिए, अगर आप सुनेंगे तो बिल्कुल आंखें बंद करके समझना, तो आप समझ जाओगे कि हाँ ये डीजल के बहने की आवाज़ है और हाई प्रेशर में बहने की आवाज़ है। अब यहीं पे देखिए हाई प्रेशर की आवाज़ सुनी आपने। अब देखिए ये लो प्रेशर, ये रिटर्न लाइन है, ये लो प्रेशर। एक सावधानी है, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसको लगाते समय पाइप को कोशिश कीजिए ज़्यादा कहीं टच ना हो। अगर पाइप जहाँ कहीं और टच होगा तो इस टच होने की नॉइज़ भी आपको इसमें आएगी। ये सिंपल ऐसे टच होना चाहिए और जहाँ लगा दिया आपने वहाँ पे ये टाइट हो गया। ये टाइट होके क्लियर इसके हम नॉइज़ सुन सकते हैं। आपको एक वो पॉइंट बताया जहाँ इसका इस्तेमाल सबसे ज़्यादा होता है, वो है बेरिंग को टेस्ट करने में। इंजेक्टर वो भी आप टेस्ट कर सकते हैं ऊपर से बिना कुछ हटाए हुए। और भी कई सारी आवाज़ें हैं जिससे हम लोग चेक कर सकते हैं और मैं इसका इस्तेमाल करता हूँ। कई बार मैंने इसका यूज़ किया। पिछली बार में आप लोगों ने देखा होगा एक टेंशनर की वीडियो बनाई थी मैंने, टेंशनर को मैंने इसी से चेक किया था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो से मैंने आपको जो सिखाना चाहा वो आपको समझ में आया होगा। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और हाँ, वीडियो अगर पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। लाइक बटन ये थोड़ा सा यहाँ हट के यहाँ साइड में है।